अस्सलाम वालेकुम जी। काशकार भाइयों, आइए चलते हैं, आपको लाइव में ले चलते हैं और देखते हैं कि आइंदा 10 दिन का यानी 11 से लेकर 20 तारीख तक, 20 सितंबर तक जो है पाकिस्तान का मौसम कैसा रहने वाला है। महकमा मौसमियात उसके अलावा दीगर पैरामीटर्स के मुताबिक देखेंगे कि मौसम जो है मजमूई तौर पर कैसा रहने वाला है। आपको बता दें कि इन 10 दिनों के दरमियान एक बारिश पहली पाकिस्तान को हिट करेगा, लेकिन अब देखेंगे ये कि 11 तारीख से लेकर 20 तारीख के दरमियान मौसम कैसा रहने का इम्कान है। आपको बता दें कि जुमेरात वाले दिन जो है ना, सुबह सिंध बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में बादल मौजूद होंगे। उसके साथ साथ मजमूई तौर पर मौसम जो है खुश्क और गर्म रहेगा, लेकिन आपको बता दें कि हवाओं के रुख में तब्दील हो चुके हैं, यानी हवाएं जो सर्द चलना शुरू हो चुकी हैं। तो टेम्परेचर तो अब 30-35 के दरमियान रहता है, लेकिन गर्मी वाली वो शिद्दत कम होती जा रही है आहिस्ता आहिस्ता, यानी सर्दी जो है वो दस्तक देना शुरू कर चुकी है। जुम्मे वाले दिन की बात करें ना, तो जुम्मे वाले दिन पंजाब के मुसल्ह के अंदर जो है बादल जो है वो नजर आएंगे। दोपहर तक जो है बादलों का घेरा रहेगा। सिंध में, बलूचिस्तान के इलाकों में भी किसी बड़ी बारिश का इम्कान कम है। ठीक है जी। उसके बाद अगर देखें तो हफ्ते वाले दिन की अगर बात करें तो 13 तारीख को जो है ना, सुबह सिंध बलूचिस्तान में जो है वो कुछ बादल नजर आएंगे और पंजाब में बादल जो है वो दोपहर तक नजर आएंगे। यानी मौसम जो है वो मुतदल रहेगा, खुश्क और मुतदल मौसम रहेगा। उसके अलावा जो है अतवार 14 तारीख को भी बादल जो है वो हल्के फुल्के नजर आएंगे फजाओं में। आपको पता है आजकल जो बादल हैं ये चलते फिरते नजर आ रहे हैं सबको। तो मजमूई तौर पर जो है 15 तारीख को जो है यानी सोमवार वाले दिन जो है ना, जो शुमाली इलाका जात हैं जिसमें चित्राल स्वात के इलाके हैं, इस्लामाबाद के इलाके हैं, मुजफ्फराबाद के इलाके हैं, सवाबी है, अटक है, हरीपुर के इलाके हैं, मर्दान है, पिंडी के इलाके हैं। तो यहाँ पर जो है गरज चमक के साथ बारिश का अलर्ट है। और सियालकोट और शक्करनार के इलाके भी जो हम मुतासर हो सकते हैं, यानी कि 15 तारीख से जो बारिशी सिस्टम होगा एक्टिव होगा, जिसकी वजह से सुबह सिंध के मुख्तलिफ इलाके जो हैं, मीरपुर खास वगैरह, कराची वगैरह और दीगर जो इलाके हैं, यहाँ पर भी जो है बूंदाबांदी हो सकती है, यहाँ पर भी बारिश का अलर्ट है। ठीक है। उसके बाद 16 तारीख की अगर बात करें तो मंगलवार दिन भी यही सूरत रहेगी और जो बादलों की शिदत जो होगी ये वसी पंजाब, जनूबी पंजाब तक पहुंच जाएगी और उसके साथ साथ सियालकोट, गुजरात, गुजरांवाला के इलाके जो है यहाँ पर बारिश का अलर्ट है। तो तेज हमारे साथ में चलती रहेंगी। आपको बता दें कि 17 तारीख को जो है ना, ये सिस्टम जो है शिदत पकड़ेगा, तो जिसकी वजह से जो है ये शकरगढ़, नारोवाल, गुजरांवाला के इलाके, जेहलम के इलाके, गुजरात के इलाके, सरगोदा, उसके अलावा खुशाब के इलाके, पोठोहार के इलाके, चिकवाल जिला कंग के इलाके जो हैं, पेशावर है, केपी के इलाका जहाँ जो है, बनू वगैरह, मुलजई के इलाके, जसमिल खान, लिया बकर के इलाके जो हैं, यहाँ पर जो है इसके बरसने के इम्कान होंगे, यहाँ पर अच्छी बारिश का अलर्ट है। तो इस तरह से सिस्टम जो है आगे बढ़ता हुआ जनूबी पंजाब की तरफ बढ़ेगा। लाहौर वाली साइड में बारिश हो सकती है, फैसलाबाद वाले भी बारिश में मुतासर हो सकते हैं। तो सिस्टम जो है ना, जिसकी शिद्दत जो है ना, ये 18 तारीख बरोज जुमेरात, यानी जुमेरात को जो है सिस्टम ज़्यादा एक्टिव होगा, जिससे वसी और जनूबी पंजाब के इलाके और बलाई पंजाब के इलाके, पोठोहार के इलाके मुतासर होंगे। इससे सरगोदा तक, जेहलम तक, फैसलाबाद तक, लाहौर, कोटली, इस्लामाबाद, पिंडी, खुशाब, वादी केसर के इलाके हैं, उसके बाद केपी के इलाका, बनू वगैरह जो है, डेर इस्माइल खान के इलाके जो हैं, उसके बाद जो मुजफ्फराबाद कश्मीर के इलाके हैं, ये तमाम इलाके जो हैं ये मुतासर होने का खदशा है। यानी 18 तारीख को जो है ना, जो है मुख्तलिफ जो सिस्टम जो है ये शिदत पकड़ेगा, तो 18 तारीख को इसकी शिदत ज़्यादा नजर आएगी। उसके अलावा 19 तारीख जुम्मे वाले दिन जो है ये जनूबी पंजाब, झागू वगैरह के इलाके जो है, मुल्तान वगैरह के इलाके जो है, शोरकोट, लिया वगैरह के इलाके जो है, मुल्तान, यहाँ पर भी इसके बारिश बरसाने का अलर्ट है। तो साथ में सुबह सिंध में भी कराची वाले जो है बादलों के लिए तैयार रहे। तो 20 तारीख तक जो है ना, एक तो मौसम खुश्क रहेगा, दूसरा ये है कि चंद दिन जो है 15 से लेकर आगे जो है 19 तारीख तक जो है वसी बलाई पंजाब में जो है बारिश का अलर्ट है। तो मुहिम तौर पर अगर देखा जाए तो बारिशों का जो है स्पेल अब खत्म होता जा रहा है, यानी कि जो मानसून है अब अलविदा कहने जा रहा है। तो इस साल जो है मानसून ने जो है ना अच्छी जो है वो एक्टिविटी की है, बहुत ही ज़्यादा तबाहकुन एक्टिविटी की है। काफ़ी सूरत-ए-हाल इस वक़्त आपको पता है कि मुल्क के बहुत हिस्सों में है, इससे बहुत ज़्यादा अरबों-खरबों की जो है तबाही हो चुकी है। तो जानी-माली नुकसानात भी हुए हैं, ख़ास तौर पर जानवरों के चारे के लिए बड़े मसले बने हुए हैं। मुख्तलिफ़ फसलें मुतासर हो गई हैं, कमाद है, उसके अलावा कपास की फसल है, तिल की फसल है, मकई की फसल है। तो मेजर जो फसलें हैं ये तमाम की तमाम जो है ये बर्बाद हो गई हैं। तो इससे होना ये है कि अब आगे जो है, जो हमारे जो किसान हैं उनके लिए बड़ी परेशानी है, अगली फसल कैसे लगाएँगे, अपने दोबारा घर कैसे बनाएँगे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है इस हवाले से। एक बात हो गई, दूसरा ये है कि अगली जो फसल है उसे लगाने के लिए टाइम नहीं अब है।
यानी कि अब ज़मीन जो है वो खुश्क होते-होते टाइम लगना है। जो एक फूड सिक्योरिटी का मसला है ना वो बना हुआ है। तो अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला जो है पाकिस्तान को मौसमी तब्दीलियों से जो है वो महफूज़ रखे। हमें अपने अमाल का मुहासबा भी करना होगा, ये हम बार-बार हर वीडियो में कहते हैं। तो उम्मीद करेंगे आपको आज की वीडियो समझ लग गई होगी कि हमारे मुल्क के अंदर जो है पाकिस्तान में 11 से लेकर 20 तारीख के दरमियान जो है, मुजमल तौर पर जो मौसम है, ज़्यादातर जो है अब सर्दी की तरफ बढ़ता जा रहा है। यानी हवाएँ जो ठंडी होती जा रही हैं, अब धूप में वो वाली जो है वो तपश नहीं रही है, तपश ऐसे-ऐसे कम होती जा रही है। तो गर्मी जो है अब ऐसा-ऐसा अलविदा कहने जा रही है, चंद दिन जो है गर्मी का कड़ाका रहेगा। लेकिन ये है कि आहिस्ता-आहिस्ता जो है मौसम जो है ठंडा होना जो शुरू हो चुका है। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएँगे मज़ीद अपडेट लेकर आपको बता दें कि एक और मौसम का बारिश स्पेल भी जो है ये 15 तारीख से क्या वो हिट करेगा, 15 से 19 के दरमियान। तो बाकी जो है मौसम खुश्क और गर्मी का इम्कान है। शुक्रिया जी।